शीतल जी, आज हम आपके लिए शायरी का वीडियो लेकर आए हैं। प्लीज वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के पास शेयर कीजिएगा। ये इश्क भी एक अजीब एहसास होता है। ये इश्क भी एक अजीब सा एहसास होता है। अल्फाजों से ज्यादा निगाहों से बयान होता है। हर पल बस उसके गम और खुशी की फिक्र होती है। हर पल बस उसके गम और खुशी की फिक्र होती है। इसी एहसास से तो हमको जीने का गुमान होता है। इसी एहसास से तो हमको जीने का गुमान होता है।